हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नेचर एंड एनिमल्स विद शेख अतीक। दोस्तों, मैं आ चुका हूं एकता एग्रो एंड गोट फार्म में, जो बेस्ड है कोलकाता में हाबरा स्टेशन के पास में। कॉन्टैक्ट पर्सन मिस्टर पॉल जी है। ये मेरा तीसरा वीडियो है, सेम डे तीसरा वीडियो है इनके साथ में। पहला दो वीडियो जिन्होंने मिस किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से फॉलो कीजिए। विद एड्रेस आप लोगों को मिलेगा। दोस्तों देखिए, फार्म काफी खूबसूरत। मैं अभी फार्म के एक कोने में हूं, जहां पर आप देख सकते हैं जानवरों को फीडिंग किया जा रहा है। फार्म के ओनर मेरे संग बने हुए हैं, इसके रिलेटेड जानकारी आप लोगों को देंगे, तो वीडियो में जरूर बने हुए रहे। वीडियो में शुरू करता हूं। सो दोस्तों, मिस्टर पॉल जी मेरे संग इस वीडियो में बने हुए हैं। हेलो सर, हाउ आर यू? आई एम फाइन सर। सो ये तीसरा वीडियो है आपके संग में, सेम डे। सो फार्म के कोने पे मैं आया हूं, जहां पर आप ये एक सेटअप किए हैं, बड़ा सा रूम आपने बनाया है। यहाँ देख सकते हैं आप अपने जानवरों को फीडिंग कर रहे हैं। हाँ, सही बोल रहे हैं आप। एक्चुअली ये जो घर बना हुआ है, ये एक सिस्टमेटिक करके बना के रखा है, सिस्टम से क्रिएट किए हैं आप। एक साइड जो नस्ल का यह जानवर है, सभी नस्ल का जानवर का अलग अलग कैटेगरी के रखा हुआ है। उसका फीडिंग सिस्टम भी वैसे करके जो नस्ल का जितना फीडिंग लगता है, ओके। सो ये रूम पहले बताइए, कितने एरिया पे आपने बनाया है? पूरा 1000 स्क्वायर फुट का ऊपर रूम है। ओके, ठीक है। अभी इस रूम में देखिए, छोटा जानवर छोटा अलग कैटेगरी में है, बड़ा जानवर बड़ा एक कैटेगरी मींस एक बाड़े में है। बड़ा के भीतर भी जो अलग अलग नस्ल है, उसको भी हम अलग अलग करके डिवाइड रखे हैं। बेसिकली खाना में एक फाइट इन लोग के बीच में होता है, नुकसान होता है, इसीलिए आप लोग बाड़ा में डिवाइड कर दिए हैं, बड़ा अलग छोटा अलग। सही बोला आपने। ओके। सो पीछे देखा जा रहा है कवर आपने किया, ठंडा का वक्त है, ठंड ना लगे इसी वजह से। आपने जैसा बोला कि सिस्टम से ये तैयार किया गया है, तो ये रूफ का भी आपने हाइट दिया है। हाँ, ये भी थोड़ा हाइट कर दीजिए, ऊपर से ठंडा नीचे ना आए, इसीलिए जानवर को नुकसान ना हो। तो रेहान भाई मेरे संग बने हुए हैं। रेहान भाई, कैमरा में बुलाना चाहूंगा। अस्सलाम वालेकुम भाई। तो भाई, खाना पीना दिया जा रहा है जानवरों को? खाना दिया जा रहा है जानवरों को। आपको सेटअप कैसा लगा भाई इनका? अच्छा लगा भाई। आप ही गाइड किए हैं? बहुत अच्छा बनाया है भाई लोग ने। अच्छा, ये जो आप खाना दे रहे हैं, अभी क्या खाना में दे रहे हैं सर? खाना में चल रहा है, मकई है, आपका गेहूं भूसी है, मटर भूसी है, चना चुन्नी है। अच्छा, तो प्रॉपर वे में देखभाल किया जा रहा है फार्म का। और ये बताइए, जो भाई बाहर से लेंगे उनको आप ट्रीटमेंट वगैरह करके देंगे सर? ऑल टोटल करके दिएगा, कोई परेशानी नहीं आएगी। तो मिस्टर पॉल जी से मैं बात करना चाहता हूँ। सर जी, और बताइए कि फार्म में बच्चे भी देखने को मिलेंगे, बड़े नस्ल के बच्चे? हाँ, सही बोल रहे हैं। सभी बच्चे या बच्चे का माँ सब एक साथ आपको मिलेगा। अच्छा, जैसा आप बकरी हुआ, बकरे हुआ, बड़ा आंदुल हुआ, ब्रीडर हुआ, ब्लैक बंगाल हुआ, ओके, ये सब नस्ल में देखने को मिलेंगे। और कुछ जानकारी देंगे भाई आपके बारे में, जान सके आपका लक्ष्य क्या आने वाले दिन में? और भी आप ग्रो करेंगे, मीन्स आप और भी जानवर देखने को मिलेगा, लार्ज स्केल में करिएगा आप? ये तो अभी हमारा प्रोजेक्ट में है। अभी हम छोटा, अभी जो देख रहे हैं इसी को हम छोटा, इसे छोटा नहीं बोला जाएगा। आपके नजर में छोटा है, ये छोटा नहीं है। माशाल्लाह काफी बड़ा सेटअप मैं कहूंगा। हम लोग शुरू किया है अभी, तो प्रोजेक्शन तो बहुत ऊंचा है। ओके, भाई साथ में ही इसको लेकर हम लोग और भी आगे निकलने वाला है। ओके, अभी यही बोलेंगे, जो अभी हम लोग कर रहे हैं, ये एक शुरुआत है। आने वाले दिनों में अच्छा कुछ देखने को मिलेगा। ट्रांसपोर्ट हो रहा है एकता एग्रो गोट फार्म में? हाँ, ट्रांसपोर्ट हो रहा है। ओके, सो ये वीडियो को एंड करते हैं सर यहीं पर। ओके, सो दोस्तों, ये वीडियो को मैं एंड करता हूँ। लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से फॉलो कीजिए। टेक केयर, बाय फॉर नाउ।